वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। सो गाइस, मैंने ना घर से स्टार्ट करना था ब्लॉग, तो अब मैं इधर रेलवे स्टेशन आ गया, तो जम्मू वाली साइड जा रहा हूँ। तो फिर अभी करते आगे कोई कंटेंट वगैरह बनता है तो फिर आपको बताते हैं। अभी हम फ़िलहाल टिकट लेने जा रहे हैं यहाँ पे, ठीक है भाई। ये हमारी पूरी टीम है भाई। हाँ, ये हमारी पूरी की पूरी टीम है। नहीं, इन्होंने पीछे नो पार्किंग का बोर्ड लगाया, उधर पार्किंग की है। कहाँ पे? चले फाइन करने उन्हें। कहाँ की है पार्किंग? बस लगाई यार ये बड़े लोग हैं, कोई 10 लाख की गड्डी है, कोई मौजूद थोड़ी है कोई। तो गाइस अभी हम आपको नीचे रेलवे स्टेशन लेके चलते हैं। लोग कौन से उसमें डब्बे में बैठना आपने? आगे वाले पिछले वाले? अगले वाले बैठना हमें हैं? हाँ उधर आया ना, उधर वो मैं रील बनानी है बेवफा तेरा। हाय पापा हाय हाय बेवफा। तो गाइस अभी हम एंटर हो चुके हैं। अभी हम खज्जल हो गए थे, जाना था दूसरी ट्रेन में, मैं दूसरी ट्रेन ले ली। अब उसकी टिकट ले ली, मैं जम्मू वाली टिकट ले ली जाना। अभी हम फाइनली पहुंच गए हैं। अभी हम ट्रेन में भी डब्बा देखेंगे, कौन से डब्बे में बैठना है। खाली सीट है सारी, ये देखो ये देखो ये देखो। फिर आगे देखते हैं खाने पीने के लिए पेट पूर भरेंगे अपने हिसाब से। कौन से डब्बे में आएंगे? अभी आएगी ट्रेन, आई थोड़ी है। सो गाइस अभी ट्रेन नहीं आई है, अभी हम बाहर ही घूम रहे हैं। ये ट्रेन ऐसे लगी हुई है, 24 लगी है। तो गाइस ये चंपे लोग बोल रहे हैं, ये चंपे लोग बोल रहे हैं कि रील्स बनानी है। ये हमारा विशाल बोल रहा है कि रील बनानी है, कि जैसे इसकी बुद्धि है, बोल रहा है इंस्टा में फेमस होना है इसने। जैन। तो ये हमारा इशू ब्लॉगर है। क्या आइडिया तेरे, क्या नाम है तेरे चैनल का? अनिवेश बड़ेवाल। हाँ, तो इसको सब्सक्राइब करो, ये आपको नथा टॉप तो ठंडी ठंडी जगह घुमाते रहेगा। हाँ ठीक है। और आपको ट्रेन देखनी है ना गाइस, तो ट्रेन देख लो आप। और ये हमारे जॉनी और खाते कुछ है नहीं है, ऐसे टांडे ऐसे हो गए, ऐसे गन्ने का जूस होता है अपना। ठीक है। हाँ अभी हमने उसको घी लेके देना है। घी कौन सा? गाइस कब के बैठे हुए यार, पसीना हो गया, तो ट्रेन नहीं आई है यार। ट्रेन नहीं आ रही है, लिया पानी। आज आप कितना इनके साथ कितना सेक्सी लड़का जा रहा है, सारी लड़कियां फैन हो जाएंगी। फैन हो जाएगी। कौन है सेक्सी? तू है हमारे ना। अभी ट्रेन वगैरह नहीं आ रही, कुछ खाने पीने के लिए लेना पड़ेगा। ओए कुछ खाने पीने का लेके आओ चलो। तो ये आ गया हमारा, ऐसे फटका फटका ले लिया, पूरी डाल बन गया इस टाइम। विशाल दे थोड़ा इंट्रोडक्शन दे, कौन स्कूल में पढ़ता है? मैं कौन सा पढ़ता हूं? एपीएस पढ़ता है। ये आधा पागल स्कूल है इसलिए आधा पागल स्कूल। तो ये आधा पागल स्कूल है इसलिए आधा पागल हो गया गाइस। मिड डे मील पढ़ता है गाइस। ये वहाँ पे पीला पात खाता है, पीला पात खाता है। हाँ, न्यूट्री वाला पात नहीं होता, न्यूट्री वाला पात, ये विशाल वो खाता है। और वो मिड डे मील, उधर खीर भी मिलती है इसको सैटरडे को। हाँ ठीक है वो बोल। हाँ ठीक है, बोलेंगे, शाम को फ़ोन करूँगा। तो गाइस ये पीले पात खाता है जाके। ट्रेन आ चुकी है, तो बस अब 2 मिनट में आ जाइए। मुझे दूर से दिख रही है गाइस, थोड़ी सी मैं आपको ट्रेन दिखाता हूँ भाई, 1 मिनट वेट करो। फाइनली ट्रेन आ चुकी है, तो वो देखो गाइस थोड़ी आपको नज़र आ रही होगी। फाइनली वेट किया तो आ गई, अब ट्रेन तो आएगी। ट्रेन हमारे पास खुद आ रही है, चलते चलते हमारे पास ट्रेन आ रही है। इसी ट्रेन में बैठना है जब ट्रेन में पहुंच गए हैं, तो अब देख रहे हैं कि हमने कहाँ बैठना है। ओह माय गॉड, बनाओ गाइस हम पहुंच गए। अभी हम यहाँ पे सोते आए हैं। ऊपर बैठ गए हम, सबसे ऊपर बैठा हुआ हूँ, मज़ा आ रहा है। वहाँ पे हवा भी है गरम। आगे गाइस खास करने वाले हैं। कर दिया हमने जय माता दी बोल के गाइस। मजा आया सत्संग करने, निक्कर साहब का सत्संग करने मजा आ गया। आया तुम्हें तो ही मजा आया।
भाई अब ट्रेन चल पड़ी है, पहले थोड़ी क्रॉसिंग कर ली थी ना, तो अभी चल पड़ी ट्रेन। तो अभी हम पहुंचने वाले ठीक है। तो गाइस अभी हम पहुंच चुके हैं, जम्मू पहुंच गए अभी हम। अभी हमने बैग पैक कर लिया, तो अभी हम नीचे उतरने वाले हैं जम्मू रेलवे स्टेशन। थोड़ी की गड्डियाँ है, एक मिनट आहिस्ता आहिस्ता भाई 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 कहाँ जा रहे हो भाई? रुको, खाली है सारी खाली है भाई, खाली है रुको ना यार। अब तो गाइस हम पहुंच गए, इतना रश है। ओए कूदना नहीं। तो गाइस अभी हम पहुंच गए, रश देखो ऐसे लोग जानवरों की तरह अंदर जाते हैं गाइस, सारे जानवरों की तरह। चलो तो गाइस अभी हम ऊपर चढ़ रहे हैं ना, चढ़ रहे हैं। ओए इसके ऊपर चढ़ेंगे ठीक है, मजा आएगा। तो गाइस अभी देखते ना, अभी हम मजा आएगा कैसे जाएंगे। ओए मैं डर गया। ओए गाइस मेरे को डर लगा। झूठे मांगे गाइस अभी हम पहुंच चुके हैं। गाइस अभी हम ऊपर पहुंच गए। अभी हम रेलवे स्टेशन से बाहर आई चुके हैं, ये हमारी पूरी टीम है। तो अभी हम गाड़ी देखेंगे आगे के लिए, बीजेपुर जाने के लिए अभी आगे गाड़ी देखेंगे, फिर हम आपको बताते हैं ठीक है। तो गाइस इस ड्राइवर ने कसम से जान खा कर रख दी है, बड़ी जान खाई गाइस। इनके पंगे हो जाते हैं, इनके पैसों के चक्कर में पंगे हो जाते हैं। मैं सुन के मैं पागल हो गया। गाइस गटुआ वाली गाड़ी में अभी हम बैठ चुके हैं, तो बस ही पहुंच जाएंगे। तो अब आपको हम दिखाते हैं जम्मू सिटी ठीक है। अभी हम विजयपुर पहुंच गया, तो अभी हम ये ऑटो में बैठ चुके हैं। तो ये हमारा ऑटो आ गया, तो अभी हम जाने वाले हैं। अभी हम गोलगप्पे खाने जा रहे हैं, तो अभी ये भैया लगा रहे हैं, अभी गोलगप्पे लगा रहे हैं। खट्टा रखना निगर साहब का, मार्च भी डालना और सूजी वाले देना। हाँ बनाना ऑन तो कर